गाइस, माय न्यू व्लॉग। आज के इस वीडियो में हम काट रहे हैं मेथी का बीज। चलिए तो देखते हैं हम कैसे काटते हैं। राम राम सा। आज हमारे खेत में मेथी की कटाई शुरू हो चुकी है और ट्रैक्टर तैयार है और मेथी की कटाई कर रही है। तो आप देख सकते हैं इसको किस तरीके से खाली किया जा रहा है। सबसे पहले पल्ली बिछाकर इसको पल्ली पे खाली किया जाएगा। शुरुआत में सब कुछ सही चल रहा था, फिर मशीन खराब हो गई, इसीलिए मेरा भाई चला गया घर क्योंकि उसका हाथ दुख रहा था। इसीलिए राजू भाई जाके मशीन ठीक करा के लाए। तब तक मैं बना रहा था ब्लॉग। मशीन ठीक कराने के बाद में हम फिर से शुरू हो गए थे और